तो ब्रो, कैट 26 तो काफी दूर है, चिल मारना। दूर भाई, दिस इज द ओनली एग्जाम दैट विल डिसाइड योर बी स्कूल एंड गेस व्हाट, टाइम ने अपना 2026 बैच लॉन्च कर दिया है। इतनी जल्दी? ऑफ कोर्स, जल्दी स्टार्ट का मतलब है स्मूथ प्रेप, नो पैनिक, नो प्रेशर, नो एंजाइटी, और टाइम सब कुछ कवर करता है, फ्रॉम बेसिक्स टू मॉक्स टू प्रोफाइल बिल्डिंग। तो मैं सोच भी रहा हूँ मैं कैट देने की नेक्स्ट ईयर। तो स्टार्ट करना बनता है अब। अर्ली बर्ड्स डोंट जस्ट कैच द बॉल, दे गेट IIM कॉल्स।